आयुर्वेद अपनाएं, स्वास्थ्य अपनाएं। आयुर्वेद ही एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जो रोगों को जड़ समेत ख़त्म करती है। हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्शन और फ़ायदे में हम आपका स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज का टॉपिक है सूखी खांसी बन सकती है गले की फांसी, करे घरेलू उपाय। फ्रेंड्स, आज हम आपको सूखी खांसी से निजात पाने के कुछ घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं, तो देखते रहिए हमारी ये वीडियो। और हाँ, अगर आपने अब तक हमारे इस YouTube चैनल वनस्पति दर्शन और फ़ायदे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे बिना समय गवाए सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम सभी उपायों को प्रैक्टिकली करके बताते हैं ताकि आप भी उन्हें आसानी से बनाकर उपयोग में ला सको। दोस्तों, खांसी जुकाम कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो काफ़ी सामान्य होती हैं, किंतु अगर इन्हें समय पर ठीक ना किया जाए तो ये आपको और आपके आसपास के व्यक्तियों को काफ़ी परेशान कर सकती है। साथ ही ये दोनों रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैलते हैं, अर्थात ये रोग आपके कारण औरों को भी हो सकता है। इसलिए इन्हें अनदेखा ना करें और समय पर ही इनका उपचार कर लें। खांसी के कारण कॉमन कोल्ड, एलर्जी, मलगम, उत्तेजक पदार्थों का सेवन, टीबी, सिगरेट और अधिक दवा। आप एक बर्तन में आधा कप पानी लें, उसमें 1 चम्मच हल्दी, थोड़ी सी काली मिर्च, 1 चम्मच शहद, कुछ दालचीनी की स्टिक्स डालकर अच्छी तरह उबाल लें। 3-4 मिनट तक इन सारी सामग्रियों को उबलने दें। 3-4 मिनट के बाद आप पानी को छानकर एक गिलास में डाल लें और पी जाएं। दूसरे उपाय में आपको 2 चम्मच नींबू का रस, और 1 चम्मच शहद मिलाना है। इस मिश्रण को कुछ देर के लिए माइक्रोवेव ओवन में गर्म होने के लिए रख दें और इस मिश्रण को रोजाना 3 बार इस्तेमाल करें। तीसरा उपाय, इस उपाय के लिए आप फ्राइंग पैन में आधा कप पानी लें और उसमें 1 चम्मच कटी हुई अदरक डालें। पानी को करीब 10 मिनट तक उबलने दें। उस मिश्रण के उबलने के बाद आप पानी को एक गिलास में छान लें। अन्य सुझाव, अगर खांसी ज़्यादा है तो सोने से पहले पैरों पर थोड़ी भाप लें। गर्म पेय का अधिक सेवन करें। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि बाकी ज़रूरतमंद व्यक्ति भी इस वीडियो में बताए उपायों का लाभ उठा सके और सूखी खांसी से बचा रह सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो फ्रेंड्स।